ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਖੇਡਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੋਹਰੀ ਸੂਬਿਆਂ 'ਚ ਆਉਂਦਾ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਪੋਡੀਅਮ ਤੇ ਪਲੇਅਰ ਖੜਦੇ ਨੇ, ਪੋਡੀਅਮ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧੀ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਪੋਰਟਸ ਪਿਆਰ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ। ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸਵਰਗੀ ਸਰਦਾਰ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਇੰਸ ਮਾਸਟਰ ਸੀ, ਹਾਕੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਘਰੇ ਮਾਹੌਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਕੀ ਵਾਲਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਕਮੈਂਟਰੀ ਸੁਣਨ ਦਾ, ਜਸਦੇਵ ਸਿੰਘ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਮੈਂਟਰੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਪੰਜਵੀਂ ਛੇਵੀਂ ਸੱਤਵੀਂ ਅੱਠਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟਰੀ ਸੁਣਨ ਦਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੁਮਈਆ, ਥੋਇਬਾ ਸਿੰਘ, ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹਾਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ, ਧਨਰਾਜ ਪਿੱਲੇ ਹੋਰਾਂ ਵਾਲਾ ਬੈਚ ਆਇਆ, ਐਮ ਪੀ ਸਿੰਘ, ਪ੍ਰਗਟ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਗਗਨ ਅਜੀਤ ਹੋਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਸੀਨੀਅਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ, ਬਹੁਤ ਲੈਜੈਂਡ ਜਿਹੜੇ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੇਡਦੇ ਕਦੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂ ਕਮੈਂਟਰੀ ਸੁਣੀ, ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕਰਦੇ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਹੋਏ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰਜੰਟ, ਮਨਪ੍ਰੀਤ, ਆਕਾਸ਼ ਦੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਲੂੰ ਕੰਢੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਦਿਨ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇੰਡੀਆ ਟੀਮ ਖੇਡ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿਤੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਠ ਪਲੇਅਰਾਂ ਦੇ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦੀਆਂ ਰੁਮਾਲਾਂ ਬੰਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਤਿੰਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬੰਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ। ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਗੋਰੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੈਚ ਦੇਖਣ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਦੂਜੇ ਗੋਰੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਦੀ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਸੇਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਅੱਠ ਨੇ ਤਾਂ ਸਿਰ ਤੇ ਚਿੱਟੇ ਰੁਮਾਲ ਬੰਨੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਤਿੰਨ ਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਹਾਓ ਕੰਮ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਗੋਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਤਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਨੋ ਨੋ, ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਇਜ਼ ਸੇਮ, ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਡੇਂਜਰਸ ਪਲੇਅਰ, ਵੀ ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲਾਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਬੋਲ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਰਟਿਸਟਿਕ ਫੀਲਡ 'ਚ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਜਰਮਨੀ 'ਚ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਗਏ, ਕਿੱਲਰ ਅਤੇ ਫਿਸ਼ਰ ਦੋ ਭਰਾ ਖੇਡਦੇ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਹੋਲੈਂਡ ਗਿਆ ਮੈਂ ਐਮਸਟਰਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੋਟਰਡਮ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੈਚਰਡੇ ਸੰਡੇ ਸ਼ੋਅ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨ ਵਿਹਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆਰਟਿਸਟ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਈਐਨ ਬੋਬਲੈਂਡਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਟਰੈਕ ਫਲਿੱਕਰ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ, ਈਐਨ ਬੋਬਲੈਂਡਰ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਕਿ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਰਹੋ, ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਗੋਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆ ਜਾਓ ਗੋਲ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਬਾਹਰ। ਹੁਣ ਰੂਲ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਿੰਟ ਗੋਰ ਮਿਲੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ 11 ਉਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਹੀ ਲਾਉਣਾ ਪਊਗਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਹਾਕੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਟੀ ਵੀ ਘਰ ਆ ਗਿਆ,
टीवी भी वो जिहड़ा ऐ खुलदा हुंदा उहदे ते टैनिस दे मैच आउंदे सीगे। मैनू पता नहीं सी वी टैनिस है की, हौली हौली सिख्या मैं। उस वेले मार्टिना नवरातिलोवा, बोरिस बैकर, जॉन मकैनरो, स्टीफन एडवर्ग, उस वेले खेडते फिर हौली हौली मैनू पता लग गया कि इदां इदां सिख गया मैं। ते पर मैनू क्योंकि खेडण दा खुद नू मौका नहीं मिलिया, इस करके दर्शक बहुत वधिया सी, खिडारी तुसी हो। पर हुण मेरे कोल इक मौका है कि मैं मौका देवां साडे यूथ नू, इंफ्रास्ट्रक्चर बना के देईए, कोचिस देईए, माहौल देईए। नहीं तो मैनू पता है एक दुध दा गिलास दो उबले हुए आंडे हाकी टीम की खुराक होंदी सी, ते कहिंदे गोल्ड मैडल लैके आओ, इहदे नाल कित्थों लिआऊं गोल्ड मैडल। जदों सानूं ग्रीन एस्ट्रोटर्फ ते खेडण दा भेत आया, उन्होंने ब्लू करती। जदों ब्लू ते सिखे आ हुण ओह होर गल कर देणगे। सो सानूं तां पिछे पिछे लाई फिरदे ने, जिहड़ी चीज़ 'च असीं जितदे हाँ ओह गेम ही कढ दिंदे आ। आर्चरी दे विच तीरंदाजी 'च असीं जितदे सीगे, ना जी ना कढो, क्योंकि उन्हां नूं सिखणी पैंदी है। साडे जिहड़े उड़ीसा वाले आदिवासी जां जिहड़े त्रिपुरा वाले साढ़े, उन्हां दी हो नसैसिटी है, वह तो हर रोज़ शिकार मार के खाते तीर। सो फर्क है, शूटिंग कटती जिहड़े जिहड़े जित्ती जाओगे वह कहें चलो जी ये नहीं होना, इस तो ये जित्ती जाते हैं। सो इस करके साढ़े लिए औखा हो रहा, होर भी रूल्स ऐसे चेंज हो रहे हैं जिन्हें रूल्स मुताब सू ढलना बहुत औखा हो रहा है। साढ़े को जोड़े जैवलिन जा साढ़े को जो डिस्कस थ्रो वाले पैट जोड़े मंच ने जो इंटरनेशनल लैवल पर जाते हैं वो असी कदे देखे नहीं होंगे। वो सानू पता ही नहीं होंगे कि जाली कितने तक होगी, किन्ना घूमना है, किन्ना घूम के फिर डिस्कस उठ। साडा तां वाहेगुरु नाल चलता है भी रब्बा तू ही है बस, क्योंकि उन्होंने रूल्स अपने मुताबिक चेंज कर, और वो इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने स्कूलों तक लिया है जिन्हिया साढ़े को एस्ट्रोटर्फ ने पंजाब हॉकी दियाँ, उन्हिया हॉलैंड दे एक छोटे जे डिस्ट्रिक्ट ने हरेक स्कूल एस्ट्रोटर्फ है, ताइयों प्लेयर पैदा होंदे उत्थे, छेवीं तो पंजवीं तो चौथी तो खेडण लग जांदे है। साढ़े ये कहिंदे है रिश्ता भी आ जाए ना, तो कुड़ी वाले पुछदे मुंडा की करदा, वो कहें जी मुंडा भारत की हाकी टीम खेडदा, वह तो कहें चल ठीक है काम की करदा है, लोग काम ही नहीं मन जाता भारत की हाकी टीम एड्डी वड्डी उपलब्धि है कि भारत की हाकी टीम का मैंबर, वह तो कहें ठीक है चलो, क्योंकि हॉकी खेड के असी चूल्हा नहीं चला सकते, ये त्रासदी है। प्रोफेशनल गेम जिहड़ियां ने वो बहुत ज़्यादा डोमीनेट कर गई सन, मैं किसी गेम का विरोधी नहीं है, पर इहदा मतलब ये नहीं है कि गेम ही इको है, इत्थे साडे कोले होर बहुत टैलेंट पे है, मौका मिलना चाहिए बस। उसैन बोल्ट नूं ये पूछा गया कि तेरा कोच क्यों नहीं आता स्टेडियम चो, कहिंदा पता नहीं क्यों आई कार्ड ही नहीं बनाते उहदा, वो कहिंदे कमाल है तू तो चैंपियन है, तेरे कोच कदे देखे ही नहीं, वो कहिंदे जी स्टेडियम च नहीं आउण दिंदे उहनूं, कहिंदे वी इह किवें हो सकदा है तू ना तो लै कौन है उहदा पास बना दिंदे आ, वो कहिंदा जी जमैका च जम्मे आ जंगलां च सी ते शिकार करना पैंदा सी रोटी खाण वास्ते, जो जंगलों शिकार करने जाते चीते वागर पै जाते, चीते तो जान बचाने वास्ते भजदे सी, उदों प्रैक्टिस होंदी सी जी भी जे एक अद्धा पैर स्टैप इधर उधर हो गया तो समझ लो कि चीता मंग रही आउंदा है, इस करके मेरे कोच का नाँ चीता है, कहिंदा बनाओ कार्ड उहदा कित्थे बनाओ। हुण जिन्हां दे कोच चीते होण उहनां नूं कोई हरा लूगा, मैनूं दसो जिन्हां दे कोच चीते ने
उन्होंने दौड़ च कोई हरा दूगा? आ फर्क है बस। आप नैचुरल टैलेंट अपने को आप ही बने हुए, आप सैल्फ मेड हाँ। इस करके आप जो थोड़ा जा भी मौका मिल जाए, थोड़ा जा भी माहौल मिल जाए, आप बहुत उपर चले जाने। हाकी वाले मुंडे बैठे सारे, मैं सारे मैच देखता, मैं देखता सारे। कहाना नाल बहुत वधिया खेडे, कनेडा कनेडा नाल तां मैच दे विच इह नहीं पता लग रहा सीगा, मैं मंत्री साहब नाल गल करना सी कि अपने प्लेयर कोल है जां उहनां वाले कोल है। सिद्धू अटवाल उधरले पास्यों, गुरजंट मनप्रीत हरमनप्रीत इधरले पास्यों। अच्छा उन्हां कई प्लेयर इदां दे भी सीगे जिन्हां दा इक भाई इधरों खेडिया होया ते इक भाई उधरों खेडिया होया। वह कहिंदे जी ग्रीन कार्ड मिल गया, मतलब वरुण नूं मिलिया सी ग्रीन कार्ड, ते कहिंदे कनेडा दे खिलाफ ग्रीन कार्ड मिल गया। मैं कहा वरुण नूं कहो ग्रीन कार्ड तां पहाड़ दे फिरदे सी कनेडा दा तुहानूं मिल गया वधिया चढ़ जा हुण। मैं कला कला मैच देखे, बहुत अच्छा खेडे सारे सारे। फाइनल मैच कोई नहीं, साड़ा दिन नहीं सीगा उस दिन, ये हो जाता है। पर ग्राउंड दे विच जाना बहुत बड़ी गल है, बाहरों हूटिंग करनी जा बाहरों कोई कमेंट करना बहुत सौखा होंदा। मैदान दे विच जो जाने हैं उदो पता लगता है किन्ना प्रैशर होंदा है, किन्ना अगे जाण दा प्रैशर है, एक एक मिनट का प्रैशर है, सैकेंड्स दी गेमां ने, मतलब एक्सरसाइज जिहड़ी एक्सरसाइज है प्रैक्टिस है वह पौने पांच साल की है, रिजल्ट सिर्फ 10 सैकेंड 20 सैकेंड 40 सैकेंड। सो इस करके बहुत टफ जॉब है ये, तुसीं उहनूं निभा रहे हो, मैं तुहानूं बधाई दिंदा इस गल की, तुहाडे मापिआं नूं बधाई दिंदा कि तुहानूं मौका दिता उन्होंने कि पुत खेड। नहीं तो आम तौर पर मापे जिहड़े ने वो डॉक्टर इंजीनियर पायलट जां कोई होर इस तरह के डिपार्टमेंट वाल अपने बेटे नूं भेजना चाहते हैं। जे स्पोर्ट्स नूं आपां प्रोफेशनल बना देंगे तो बहुत सारे प्लेयर ऐसे होंगे जिहड़े कहणगे मैं भी हॉकी प्लेयर बनना है, मैं भी एथलैटिक्स खेलना है, मैं 100 मीटर भजना है, मैं 200 मीटर भजना है, मैं बॉक्सिंग करनी है। उस करके ही असी 29 अगस्त तो शुरू कर रहे हैं खेडां वतन पंजाब दियां, ते वह अक्तूबर तक चलनगियां, ते उहदे विच खो खो कबड्डी जिमनास्टिक वॉलीबॉल बॉक्सिंग वो खेडां जिहड़ियां आपां भुल गए लगभग उन्होंने असी शामिल करांगे। असी स्कूलां दे विच PT DP मास्टर भर्ती करांगे जिहड़े उत्थे उन्होंने खिडाउण। सो हरेक फील्ड दे विच पंजाब तरक्की करे असी यही कामना करते हैं। और क्रिकेट दे विच साडी जिहड़ी कुड़ियां दी टीम है उहदी कैप्टन हरमनप्रीत किथे हरमन जदों पिछली बार भी इन्होंने अचीवमेंट की थी, सेंचुरी भी लाई सी, तो मैं घर भी जाके आया सी, ते हरलीन थोड़ा कैच तो जिहड़ा बहुत वर्ल्ड फेमस है, जिहड़ा तुसी बाउंड्री ते वो कैच फड़िया सी, ते मतलब एक कदे कदे हुंदा है किसी लीडर का कोई भाषण कदे कदे बहुत वधिया हो जाता है, किसी मूवी स्टार की मूवी कोई एहोजी बन जाती है कि उस तो भी बहुत उस अपने आप तो उतों भी बहुत साल मेहनत करता तो वधिया नहीं बनती। प्लेयर तो कई बार ऐसी परफॉर्मेंस हो जाती है कि वह अपनी रिकॉर्ड आप ही नहीं तोड़ सकता। सो हरलीन बहुत बहुत तुहानू मुबारक, तुसी बहुत सोहना खेडे, खास तौर पर पाकिस्तान वाले दिन तो पता नहीं कादी काली सी तुहानू
मैं क्या भी हजी मैच पे है काफ़ी काफ़ी ओवर पे ने पर समृति जदों ओपनर आई तो आन सार चौके छके 8-10 ओवर च मैच खत्म हो गया। सो एक स्पिरिट पैदा होंदी है कि साढ़े प्लेयर जिहड़े ने वो जी जान ना खेड रहे ने उत्थे जाके ग्राउंड जाके भुल जाते हैं कि किहड़ी किहड़ियां मुश्किलां नूं असीं चल के आए हैं। उस तो अगे फिर जो वह अचीवमेंट करके वापस आते हैं तो उन्हों का ग्रैंड वेलकम तो उन्होंने स्वागत तो उन्होंने एप्रीशिएशन ये फर्ज गौरमेंटा का बनता है जो असी निभा रहे हैं। मैं मंत्री साहब ने कहा सारे बुलाओ विकास ठाकुर वेटलिफ्टिंग च हैं बाकी मनप्रीत हरमनप्रीत मनदीप आकाशदीप हार्दिक वरुण कृष्ण पाठक जर्मनप्रीत शमशेर जुगराज ते गुरजंट हाकी टीम है हरमनप्रीत हरलीन ते तानिया भाटिया क्रिकेट टीम च कंत जेडे ब्रोंज मैडलिस्ट ने गुरजीत कौर वो ऑब्वियसली हॉकी टीम की मैंबर सी हरजिंदर कौर वेटलिफ्टिंग लवप्रीत वेटलिफ्टिंग गुरदीप सिंह वेटलिफ्टिंग ते जिन्होंने हिस्सा लिया जसलीन सैनी जूडो च चौथा नंबर आया नवनीत कौर ढिल्लों अथलैटिक्स डिस्कस थ्रो च नमन कपिल साइकलिंग बिशपजीत साइकलिंग। हुण जे आपां नीचे वाले देखिए डिस्कस थ्रो जूडो साइकलिंग मैनूं दसो कित्थे ट्रेनिंग लई होणी इन्हां ने साइकिल कितने चलाया होना उन्होंने वो साइकिल मिले हो जिदा कंपीटिशन खेल नहीं मिले। फौज भर्ती होने सड़कों पर भजे फिरते हैं कोई स्टेडियम है नहीं रात नू मुंडे सड़क जे सूए ने नहर पटड़िया ने उत्थे भजदे नंगे पैरी फौज की ट्रेनिंग कर रहे हैं। जे सानू इत्थे डिस्कस थ्रो का सानू इत्थे साइकलिंग का जूडो का माहौल मिल जाए वो गद्दे ही नहीं मिलते जिहड़ी ते जुग जुडो खेडी जाती है जी वो साढ़े कोल गद्दे ही नहीं जिन्हां ते कुश्ती खेडी जाती है इंटरनेशनल लैवल ते तो परफॉर्मेंस का फर्क तो पवेगा ही फिर। सो इस करके मैं सारे जिन्हें प्लेयर ने मैं सारा एक बराबर मानता हार जित जिहड़ी आ वो चलती रहती है जिहड़े पहले नंबर ते आउंदे ने ना मैं उन्होंने अक्सर कहना हुंदा जे मैं कितें कबड्डी टूरनामेंट ते भी चले जावां जां किसी स्कूल दे विच चला जावां कॉलेज चला जावां कोई इनाम वंड समारोह ते कि जिहड़े पहले नंबर ते आए ने उन्होंने बहुत बहुत बधाई नाल नाल मैं ये भी कहना कि हंकार ना करो पहले नंबर ते आउण वाले च सब तो वड्डा योगदान दूजे ते तीजे वाले दा हुंदा क्योंकि जे वो ना होंदे कंपीटीशन ही नहीं होना सी फिर ठीक है ना। सो नंबरिंग बाद दी गल है पार्टीसपेट करना देश वल्लों बहुत वड्डी किन्नी बार तुसी देश का झंडा उच्चा जांदा देखा होगा असी भी देखा होगा उस वेले तो सानू भी माण हुंदा तां तुहानू तां होगा ही। सो फ्यूचर दे विच बहुत सारे इवेंट्स आउणगे कोई दिल नहीं छड्डना किसी ने बहुत सारे इंटरनेशनल मुकाबले होणगे बिल्कुल हौसले नाल और बद तो बद पार्टीसपेशन पंजाब की हो असी काम कर रहे हैं। आम तौर पर सरकार कर देंदी है कि पिछली बार किया सरकार ने एक अनाउंस कि ओलंपिक चो जो पंजाब का खिडारी कोई गोल्ड मैडल लेके आऊगा 10 करोड़ देवे मैं भावें 50 करोड़ कह दो क्योंकि थोड़ा पता तो है कि नहीं असी यह जहाँ माहौल तो दिता ही नहीं भी गोल्ड मैडल जित ली कोई तुसी माहौल दे के कहो फिर गल कर लेंगे ऐ जितते होंगे वो गोल्ड मैडल ओलंपिक च तुसी उन्हां नूं इंफ्रास्ट्रक्चर दिओ कोच दिओ खुराक दिओ वो तो राशन डिपो ते राशन बनाउंदे फिरदे ने राशन कार्ड प्लेयर नूं होर कोई चिंता ना होवे अपनी गेम तो बिना उहदी कबीलदारी की चिंता ना होवे साढ़े तुसी देखते होंगे आयरलैंड की टीम सी हॉकी की अद्धियां तो वध नौकरी काम करते हैं फिर आके थोड़ा जिहा हॉकी खेडते हैं
अगले दिन फिर काम से जाते हैं, वो फिर भी ठीक खेडी जाते रहते हैं, क्योंकि उन्होंने की है नैशनलिज्म उन्होंने इन्ना भरया होया कि देश लिए करना, नहीं तो कोई गल नहीं हार हार आवेंगे पर जावे। सो साढ़े भी असी ये कहने कि प्लेयर जिहड़ा वो 24 घंटे गेम बारे सोचे, वो गेम दे विच आउटपुट उहदी ऐसी होवे कि जदों वो एयरपोर्ट ते आवे ढोल वज्जण, जदों एयरपोर्ट ते आवे जां जदों वो परफॉर्म करे उहदे घरें गिद्दा भंगड़ा पंजाब दे विच आतिशबाजियां पटाके चलण कि साडे मुंडे कुड़ियां ने आ अचीवमेंट कीती। और मैं देखना चाहुंदा कि ओडियम फिनिश और नाल नाल पंजाब ते नाल नाल अगे आउण तो बाद तुसी आउण होर प्लेयर तैयार करने, कल नूं तुहानूं जॉब मिलेगी कोई ना कोई, तां तुसी उही काम करो जिहड़ा आउंदा है। गग्गा गिंग जी दा एग्जाम्पल दे देना, सब तो वध वर्ल्ड दे विच सब तो वध फील्ड गोल गगनजीत दे नाम, पुलिस दे विच बतौर DSP भर्ती हो गए ते अज SSP रैंक है, पर इन्हां तों काम नहीं लिया जा रहा। पंजाब पुलिस की किन्नी वधिया हॉकी टीम होंदी सी पता ही नहीं किधर गई, JCT मिलती इन्नी वधिया फुटबॉल की टीम सी दरबारा सिंह खेडदे होंदे जदों पता ही नहीं किधर गई, रेल कोच फैक्ट्री की टीम होंदी सी पता ही नहीं किधर गई। प्लेयरां तों जे जिहड़े एक्स प्लेयर ने एक्सपीरियंस प्लेयर उन्हां तों कोच का कम लो ताकि अगे होर प्लेयर जिहड़े ने उन्हां नूं ग्रो अप होने का टाइम मिले, वक्त मिले ते मौका मिले। सो मैं सारे नूं बहुत बहुत मुबारकबाद दिना। खेडां दे विच पंजाब जिहड़ा जिस तरह मंत्री साहब ने कहा पिछले दौर दौरान थोड़ा पछड़ गया, साढ़े बहुत सारे प्लेयर ने इत्थों दा डोमिसाइल छड्ड के हरियाणे दा डोमिसाइल लेके भी खेडे ने, क्योंकि वो कुछ थोड़ा सहूलत ज़्यादा देंदे सीगे। सो हुण मैं नहीं चाहुंदा कि कोई पंजाब दे प्लेयर नूं किते इधर उधर जाना पवे, पंजाब दा प्लेयर माण नाल कहे मैं पंजाबी हाँ, मैं पंजाब तो हाँ ते मैं पंजाब वल्लों देश नूं रीप्रजेंट करूँगा। जिमें हॉकी टीम दे विच श्री जेज जिहड़ा गोलकीपर मुंडा उही है कला जिहनूं पंजाबी नहीं आउंदी, बाकी सारे तां अपने वाले आ, वह कहिंदा मैं पंजाबी सिखूंगा हुण वो कहिंदा। सो साडा विरसा है, पंजाबी साडा विरसा है, हॉकी साडा विरसा है। मैं तुहानूं दस्सिया कि मेरे पिता जी इन्ने फैन होंदे सी कि किते नहीं चलिया कमेंट्री रेडियो दी, उत्तों दी कोई बिजली दी तार तूर लंघदी सी नहीं चली रेडियो दे कमेंट्री, तां गडासे नाल रेडियो दे दो टोटे करते सी, वो कहिंदे जे तूं मैनूं नहीं सुणाउंदा भजदा तूं भी नहीं फिर। सो इस तरह दे फैन जिहड़े ने हॉकी दे मैं आप देखे ने कि जिहड़े एक एक गोल जिन्हां दे याद एक एक मिनट दी कमेंट्री आप करते होंगे सी। सो फैन तुहाडे बहुत ने, तुसी इस गल की फिक्र ना करो, तुहानू चाहुण वाले बहुत ने, डैडली फैन ने तुहाडे, अपने काम कार छड के तुहाडे मैच देखने वाले बहुत ने, तुसी दिल जान नाल खेडो। रिजल्ट जिहड़े ने उतां वो कहिंदे माली का कम पानी पाउणा पर मशकां पावे, मालक का कम फल फुल लाउणा, लावे जां ना लावे अपने वल्लों बैस्ट एफर्ट करनी है, अगे मालक का काम है फल फुल लाउणा। एक खराब घड़ी जे घड़ी दे सैल कढ दो, एक खराब घड़ी भी 24 घंटे च दो बार सही टाइम दिंदी है, जे 2:10 ते घड़ी खड़ गई तो एक बारी दिने एक बारी रात नूं, 2:10 ते उस घड़ी नूं तुसीं गलत नहीं कह सकते। जे एक डेड चीज़ 2 सही हो सकती है अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ दिस नेचर तो साढ़े सह तो चलते हैं, अच्छे तो ज़्यादा बार सही हो सकते हैं, एफर्ट करनी पो। वो कहते हैं ना रोए बिना तो माँ भी नहीं दुध पिलाउंदी। सो सानू एफर्ट करनी पेगी, एफर्ट च कोई कमी ना छड्डिए,
उस तो बाद रिजल्ट आउंदे ने नहीं आउंदे वो अलग गल है, कमियां तो सिखांगे बाद च। जिन्हें कोई गलती नहीं की तो मतलब कोई काम भी नहीं किया, गलती भी करें बैठे तो थोड़ी होंगी है, काम दौरान ही होंगी है। सो मैं अज बहुत अपने आप को खुश नसीब समझ रहा कि मैं इंटरनेशनल प्लेयर के सामने बोल रहा, और जिन्हों लोग देखने तरसते हैं, जिन्हों के ऑटोग्राफ लैन तरसते हैं, मैं उन्हें प्लेयर अपने हाथी सन्मानित करके अपने आप को बहुत भागा वाला समझ रहा। बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत धन्यवाद।